अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम अपने सेटअप पर कॉकटेल और लव बर्ड लेकर आऊँगा। इनको पालक डाल दिए, इतनी बहुत है इनके लिए। अभी जो है हम जाते हैं अपने भजीज के पास और इस मुर्गे के पास। चीज़ के लिए भी इतनी पालक में लेकर आ चुका हूँ। अभी ये हम इनको केज में डालेंगे और इनका पानी भी जो है हमने चेंज करना है। तो दोस्तों, ये हैं जो लव बर्ड और कॉकटेल जो हमने ऊपर लेकर जाने हैं। अकेले को ही इसको जो है ऊपर लेकर जाना पड़ेगा भाई साहब, भारी भी बहुत ज़्यादा है पिंजरा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लव बर्ड और कॉकटेल हैं वो सेटअप पर हमारे आ चुके हैं। माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। और बस हमने सेटअप को बढ़ाना है। बस आपने दोस्तों सपोर्ट करना है, आपने सब्सक्राइब कर देना है और कमेंट्स में बता देना है आपको हमारा ये पेयर कैसा लगा कॉकटेल का। और बहुत जल्द हम इस लव बर्ड के साथ का भी लव बर्ड लेकर आएंगे ताकि इसका भी पेयर कंप्लीट हो जाए। और अभी मैं आपको क्लोज से दिखा देता हूँ हमारे कॉकटेल लगते कैसे हैं दोस्तों। तो अब बार ये है हमारे बजीज़ की। जो बजीज़ मैंने लेकर आने हैं वो भी यहाँ पर आ जाएंगे। तो उसके लिए हमें इन सारा कबाड़ जो है पीछे फेंकना पड़ेगा। और दोस्तों ये साफ़ भी करना है यार, तो इसको भी हमने पीछे करना पड़ेगा। तो पहले मैं इसको यहाँ साफ़ कर दूँ। दोस्तों मैं अकेला हूँ इसलिए मुझे अकेले को ही करना पड़ेगा ये सब। तो ये कपड़ा है जो मैंने यहाँ पर लगाना है ताकि शाम के टाइम इनके ऊपर जो है धूप ना है, क्योंकि अभी अभी गर्मी तो है। तो यहाँ पर मुझे कपड़ा लगाना है ये वाला, तो मैं फटाफट कपड़ा लगा लेता हूँ। तो दोस्तों गर्मी बहुत ज़्यादा है। अभी गुजारे के लाइक तो ये बन गया है, मतलब गुजारा हो जाएगा, लेकिन जो है हमें थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी यार। यहाँ पर बड़ा कपड़ा लगाना पड़ेगा। दोस्तों अभी मैं अकेला हूँ असल में, इस वजह से नहीं लगा पा रहा, वरना मेरा इरादा है ये जो कालीन पड़ी हुई है की और ग्रीन वाली, इन दोनों में से कोई एक उठाकर जो है यहाँ पर पूरी लग जाए, फिक्स हो जाए, ठीक है, कील वगैरह लगा कर, ताकि फिर हमें कोई परेशानी ना रहे। लेकिन फ़िलहाल मैं अकेला हूँ तो भाई मैं नहीं कर सकता अकेला। यहाँ पर हमारा ये लग चुका है। अभी हम यहाँ पर बजीज़ भी रख देते हैं अपने। यहाँ पर देखें दोस्तों थोड़ी ओल्ड वाइब्स आने लग गई हैं, जहाँ पर मैंने ऐसे यहाँ पर फिंचीज, डाव्स और बहुत सारा कुछ ऐसे रखा हुआ था छत पर। फिर मैं मतलब ख़त्म कर दिया था सब कुछ, दोबारा स्टार्ट किया हुआ है इंशाल्लाह। और भी बहुत सारी चीज़ें हमारे सेटअप पर ज़रूर आएंगी। अभी देख सकते हैं आप, मैंने जो है बजीज़, कॉकटेल, लव बर्ड ये तो आ गए हैं। बाकी इंशाल्लाह अब डव्स रह गई हैं, डायमंड डव्स भी आएंगी और भी बहुत सारा कुछ आएगा भाई हमारे सेटअप पर। मुर्गियाँ आएंगी उन मुर्गों की। तो अभी तो बहुत सारा कुछ पेंडिंग में है भाई। और भाई वो देखें बजीज़ मटकी में भी जाना शुरू हो गया है, मतलब बाहर रोशनी में रखा है तो इसने घर के अंदर जाना भी शुरू कर दिया है। तो ये गुड साइन है। जो है मुझे पालक इनको डालनी है, तो मैं वहाँ से पालक उठा लेता हूँ शॉपर से और फटाफट से भाई कॉकटेल्स को डाल देता हूँ। इसमें अभी हम पानी भर के रख देते हैं, इसको यहाँ पर रख देते हैं। दोस्तों मेरे जो सारी चीज़ें निकली हैं ना, मेरी बजीज़ निकले हैं, मेरे लव बर्ड निकले हैं, वो सारे यहाँ से निकले हैं भाई साहब। ये देखें, यहाँ पानी का बर्तन ऐसे रख देता था मैं, ऐसे ऐसे पड़ा होता था, वो यहाँ से निकल गए थे भाई साहब सारे। तो अब मैंने यहाँ से बर्तन हटा के पानी का इसको ऐसे रख देता हूँ और यहाँ पर ही पानी का बर्तन रख देता हूँ भाई साहब, वरना उड़ जाते हैं भाई सारे। यहाँ पर जो है सारे काम मैंने कंप्लीट कर दिए हैं। लव बर्ड, कॉकटेल, बजीज़ ये सारे मैंने अपनी इनकी जगह पर रख दिए हैं। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और हमारे इस चैनल अली पेट हाउस को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह कल। अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।